रहे हो कसम से। दिल इंतहाई बहुत ज्यादा खुद खफा है, पता नहीं कहाँ से किसी ने उसको बाहर निकालने चोरी किया। चोरी हो गई एग्जैक्टली। रिजॉर्ट पे जो था ना एक बंदा, अबे वो है ना यार, रिजॉर्ट पे जो था ना एक बंदा, एक सॉरी एक चीज, अच्छा मैक्सी, वो घूम गया। तब तक घुमा हुआ है भाई, चोरी हुआ है, घूम गया, क्या हुआ? कैसे चले जाएगा वो पला हुआ? रिजॉर्ट में इतने सारे वर्कर से क्या कर रहे थे, अंधे थे क्या? पता नहीं, किसी को भी नहीं पता। कैसे जा सकता है? भाग गया क्या निकल गया? नहीं भाग गया होंगे। भाग तो निकलता, भागने वाला नहीं है, भागने नहीं